अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम फिर हाज़िर हुए हैं आपके लिए और आज ये आपके सामने ये बल्ब पड़े हुए हैं। हम इस वीडियो में मुकम्मल तरीका बताएँगे कि हम इसको कैसे रिपेयर करेंगे। ठीक है? तो वीडियो को स्किप ना करिएगा, हमारे साथ रहिएगा, हम इंशाल्लाह आपको कंप्लीट तरीका बताएँ। ये हमारे पास तकरीबन से 2 किलो, इसमें सारा कुछ आपको मैं बताऊँगा। यही बल्ब मैं आपको बना के दूँगा, इसको कैसे बनाया जाता है और इसमें क्या-क्या चीज़ ख़राब होती है, इसको मुकम्मल तफ़सील आपको बताएँगे। तो इस बल्ब को 2 तरीके से चेक किया जाता है, एक मीटर के ज़रिए और एक सीरीज़ के ज़रिए। तो चलते हैं, देर नहीं करते हैं और चलते हैं अपने वीडियो की तरफ और हम आपको अब इसको मुकम्मल मालूमात फ़राहम करते हैं। अब हम इस बल्ब से शुरू करते हैं, इस बल्ब में क्या ख़राबी है। तो जैसे कि इसको हमने खोला है तो इसमें ये 2 जगह से टूटा हुआ है। जो एलईडी के जो लाइट हैं वो 2 जगह से ख़राब हुए हैं। अभी हम इसको टाँका लगाएँगे कि ये इसको रिपेयर करेंगे। इसको रखते हैं एक साइड पे और इसको इसमें क्या खराबी है और कैसे निकला। तो देखिए दोस्तों, ये बल्ब ठीक निकला, इसमें कोई ख़राबी नहीं है। ये नया बल्ब है, बिल्कुल ओके कंडीशन में। आप वीडियो में देख भी सकते हैं, बिल्कुल नया बल्ब है। अच्छा दोस्तों, बल्ब में टोटली ये 2 पार्ट्स होते हैं, एक इसका कैप और एक इसका नीचे बॉडी, ठीक है? तो सारा ये दोनों का कमाल होता है, बीच में सर्किट होता है और एलईडी होती है। अभी हम इसको चेक करते हैं कि इसमें क्या ख़राबी है। हाँ, तो दोस्तों ये देखें, ये इसका तार उतरा हुआ है, ठीक है? एक तार की वजह से लोगों ने कबाड़ में फेंक दिया है। बल्ब इसकी एलईडी सारी नहीं है, हमने इसको टाँका लगाना है ताकि ये दोबारा से रिपेयर हो जाए, ठीक हो गया? ये बल्ब भी हमारा, अभी हम इसको टाँके बाद में लगाएँगे ताकि सबसे पहले हम आपको एक-एक बल्ब दिखाते हैं कि एक-एक बल्ब में क्या-क्या ख़राबी है। अभी हमने इस बल्ब को खोला है, इस बल्ब में हमें लग रहा है कि इसकी एलईडी में एक लाइट जली हुई है, ठीक है? ये लाइट जो आपको ब्लैक कलर का डॉट नज़र आ रहा होगा, दोस्तों ये आपको नज़र आ रहा है ब्लैक कलर का डॉट छोटा-सा। अभी हम इसको इसको हमने ख़राब कर दिया, इसकी एलईडी लाइट हमने निकाल दी। अभी हम इसके ऊपर टाँका लगाएँगे, इसको भी रखते हैं साइड पे ताकि हम प्रॉपर ये काम ख़त्म करके सारा बता सकें आपको। इसको खोलने की कोशिश करते हैं, ये 2 चीज़ें होती हैं मेन जो जिससे टोटल बल्ब बना होता है। अभी इसमें भी आपको काला डॉट नज़र आ रहा है, अभी हम इसको ख़राब करते हैं, ठीक हो गया। इसके बाद हमने इसको मरम्मत करनी है। इसमें भी आपको ये ब्लैक कलर का डॉट नज़र आ रहा है, ये हमने तोड़ दिया, ठीक हो गया। अच्छा, इसमें भी आपको दोस्तों नज़र आ रहा होगा काला डॉट, इसको भी हम तोड़ने की कोशिश करते हैं। चलता है, आप चला सकते हो इस बल्ब को। ये दोस्तों देखें, आपको नज़र आ रहा होगा दोस्तों, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा जिधर मैंने अभी। तो फाइनली हमने बल्ब को जो इसमें इशू आ रहा था वो हमने देख लिया है। अभी ऐसा हम इसको रिपेयर करते हैं और आपको चेक कराते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको पहले बताया गया था कि ये इसमें 2 टाँके उतरे हुए हैं, जो 2 एलईडी की 2 लाइट्स हैं वो उतरे हुए हैं, ठीक है? अब हम इसको रिपेयर करेंगे। तो फाइनली दोस्तों ये सारे बल्ब ठीक हो गए। अभी हम इसको ऐसा-ऐसा चेक करेंगे, आप सबको दिखाएँगे कि इसमें ये कैसे ठीक हो गए सारे। तो दोस्तों ये सारे बल्ब ठीक हो गए, ठीक है? और जो बल्ब इसमें ख़राब थे, उसको हम उससे जो एलसीडी जिसकी एलईडी ठीक होगी, एलसीडी ठीक होगी, उसको हम अलग करेंगे। जिसका सर्किट ठीक था, उसका सर्किट हम इसकी एलईडी सर्किट मिला के एक बल्ब बना देंगे। तो ये सारी चीज़ें हमारे काम की आ गई, ठीक है? इतने सारे बल्ब आपके ठीक हो जाते हैं। आपके बहुत टाइम काम आ जाते हैं, कभी भी ख़राब नहीं होते। इस तरह बार-बार आप नए लेने से बेहतर है कि इस तरह पुराने बल्ब आप लेके ठीक करके लगाते रहें। तो ये बल्ब आपके बहुत काम आएँगे।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई होगी। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और किसी भी किस्म का क्वेश्चन या कोई सवाल वगैरह कोई पूछना हो, या किसी और चीज़ के बारे में, वीडियो के बारे में पूछना हो, तो आप हमें कमेंट करें। हम आपको इंशाल्लाह उसके मुतालिक आपको ब्रीफ करेंगे, आपको सारी चीज़ें, सारी मालूमात फराहम करते रहेंगे। इसके साथ-साथ अगर आपको किसी किस्म का कोई मसला आ रहा होता है, तो हम ये स्क्रीन पर एक नंबर शो हो रहा होगा, आप इस पे राब्ता करें। इंशाल्लाह हमारी टीम आपके हिसाब से राब्ता करेगी। अगर घर बैठे अगर किसी किस्म का भी प्रॉब्लम आपसे पेश आ रहा है, तो अगर किसी किस्म का भी कोई मसला आ रहा है आपके पास, तो इस स्क्रीन पे नंबर शो हो रहा होगा, इस पे राब्ता करें। इंशाल्लाह हम आपकी भरपूर हेल्प करेंगे। जो भी प्रॉब्लम आपकी होगी वो हम सॉल्व करके देंगे, वो फ्री ऑफ कॉस्ट इंशाल्लाह। तो आप लोगों से यही उम्मीद है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस चैनल को आगे भेजें, ताकि आपको नई-नई वीडियो मिलती रहे, नई-नई नॉलेज आपको मिलती रहे, ताकि आपके लिए आसानी होती रहे। तो आपके लिए हमें इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।